लेग अंपायर हो ना, अगर एज वगैरह कुछ होगा ना तो मुझे सिर्फ इशारा करना है, ठीक है, ऐसे करके तो ही मैं दूंगा, वरना नहीं दूंगा, मतलब डबल चेक करके ही दूंगा। नहीं, बात करते हैं। हाँ भाई ठीक है, डायरेक्ट नहीं देते बात। हाँ वही। मिडल स्लाइटली इन कवरिंग 2 to go slightly covering बैट 1 to go सर, यहाँ पे आ जाओ। 1 to go ओवर। मस्त है विपुल, मस्त है रोहित। हाँ आगे, हाँ ऊपर ऊपर। राइट आर्म ओवर, कंटिन्यू। टू टू गो। सौरभ बॉल चेक करा फक्त। ओके है ना, ठीक।
1 to go. One to go. One to go. Over. हाँ। स्कोर नहीं पता। राइट आर्म राउंड कंटिन्यू। कोई बात नहीं यार भाई। ऑप्शन ये रहा है। Two to go. Two to go. One to go. Sir. फोर है वो। ओवर। बॉलर नेम ज्ञानदीप। ज्ञानदीप। ज्ञानदीप नाम से होगा। नाम से ही रहेगा।
आदित्य उनके साथ रहना, स्कोरर के साथ। स्पिन डालते हो ऑफ। हाँ, एक पॉइंट पे डाला ना, डी पॉइंट पे जा रहा। स्पिनर है क्या सर? हाँ स्पिनर है, अभी आराम से खेलो। राइट आर्म ऑफ स्पिन 60 यू। उधर कोई नहीं है, नहीं अंदर लो उसको। नहीं, खड़ी हाथ पे रखो। आराम से खेलो हमजा, आराम से हमजा भाई, देख के खेलो। मला ते स्टंपला लागताना दिसलं नाही, इथून दिसलंय का? नाही नाही ना, ठीक आहे। नॉट आउट, नॉट आउट, नॉट आउट। लग गया था ना स्टंप पे। रिकॉर्ड तो है लेकिन स्टॉप नहीं कर सकता ना, स्टॉप नहीं कर सकते। लेग अंपायर को व्यू था ना इसलिए। हाँ बेल्ट चाहिए था वही। आ जाओ लगाओ लगाओ, फिर से दूसरी बॉल पे वही चीज हो तो अच्छा नहीं। वही हाँ बेस लगा देते। मैं इसलिए स्टार्टिंग में मैं बोल रहा था बेस लगा तो उड़ जाता था। स्टार्टिंग में बोला था बेस लगा। मुझे लगा नहीं, चोरा इधर गया था, पीछे आया हो। बैट पैड इधर से बैट पैड लगा, लेकिन लेग अंपायर ने भी बोला ना नहीं है।